बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज हम बना रहे हैं शवारमा। सिंपल सा शवारमा बना रहे हैं। चिकन के लिए कि मैंने लहसुन डाल दिया है, इसको हल्का सा ब्राउन कर लेंगे। और ये मैंने चिकन जो है वो ये देखिए क्यूब्स में काट लिया है छोटे छोटे। और जैसे ही लहसुन ब्राउन होगा तो फिर मैं इसको डालने लगी। और ये मैंने सारा चिकन डाल दिया है। इसको अच्छी तरह से फ्राई कर लेंगे। अब मैं इसमें मसाले डालने लगी हूँ। हल्दी पाउडर, धनिया पाउडर, जीरा पाउडर और हल्की सी भी लाल मिर्च डाली। अब इसको अच्छी तरह से फ्राई कर लेंगे। चिकन हमारा जो है वो अब हो चुका है। अब इसमें मैं थोड़ा सा ये सोया सॉस डालने लगे। 1 चम्मच भी नहीं डालना है इसमें सोया सॉस। अब उधर मैंने वो पैन रख दी है। अब ये मैंने पीटा ब्रेड ली है। अब इसको मैं हल्का सा गरम कर दूँ। ये मैंने मायोनीज और केचप डाल के और इसको अच्छी तरह से ये देखिए मिक्स कर लेंगे। ये गर्मा गर्म ब्रेड लेंगे हम, इसके ऊपर ये डालेंगे ये चिकन। फिलिंग आपने उतनी भरनी है कि जितनी आपकी मर्जी हो। अब इसके ऊपर ये डालेंगे चटनी बना के रखी थी, सॉस बना के रखी थी। और अब इसमें मैं डालूंगी जिससे ज़्यादा स्पाइसी होगी। अब थोड़ा सा इस पर डालेंगे बस। साथ में ये बिल्कुल बारीक अब इसको ऐसे फोल्ड कर लेंगे। ये ऊपर से ऐसे मैंने ये लगा दी, ऐसे फोल्ड कर दिया। ये देखिए, आप भी घर में ज़रूर बनाइएगा। इंशाल्लाह आपको ये रेसिपी पसंद आएगी नई रेसिपी के साथ। लेकिन हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना और लाइक करना और शेयर करना ना भूलिएगा। नई रेसिपी के साथ फिर मिलेंगे, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।